पीछे लो, पीछे आगे ले लो। अब मजा आई। अब देखियो, अब ट्रैक्टर धीरे धीरे चलेगा। ये देखो इसका सर उठ रहा है, नहीं लोड ले पा रहा है। सभी ट्रैक्टर चले जा रहे हैं। लोग इतने लोग देखने के लिए आए हैं। हाँ भाई साहब उठा रहे ले चल ठीक। तो आप देखते हैं लोडिंग होने जा रहा है उसमें मोरंग 855 में। कितनी बोकट अभी तो 855 लग रही है। स्वराज 735 में भरा जा रहा है। फर्स्ट बोकट भरा गया, फिर दूसरा बोकट भरते हैं। अब ये बाबा जी जा रहे हैं और देख रहे हैं इनको, इनका जैसे है ट्रैक्टर वैसे ये भी है। अब तीसरा बोकट भरना है तो चल दिया। अब वो नहीं ले पाएगा, उसका 2 ही बोकट में हालांकि हो गया, धस गया। इधर इंजीनियर और मैनेजर दोनों बैठे हुए देख रहे हैं क्या होगा, कहीं मटेरियल कैसे जाएगा। और ला दिया उसने इतना डाल जान कर वो डलवा दिए। अब देखते हैं क्या हुआ। तो फंस गया, अब उसे धक्का देंगे। अब थोड़ा सा लगाया, जान अब कर दिया बेटा, लेकिन फंस जाएगा तो चल नहीं पाएगा वो। हवा ही नहीं, हवा नहीं है भाई साहब में ना, डाल लिया। अब निकल जाए। अभी कल ही आया है ट्रैक्टर। पॉकेट उससे धक्का देंगे। हम चलते हैं अपने दूसरे काम।
नंबर नहीं लिखा जाएगा, अब ये काट देंगे सर, काट देंगे। हालत हो गई। कितना हरा भरा है इधर एरिया। यहाँ पर ये रास्ता है, इसी पर रास्ता बनेगा। इधर बड़े पुल के लिए बन रहा है, ये पुल इस पर रहेगा। इधर सब